السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ایک رکوع آخری یہ بطور برکت پڑھ لیں، بعد میں پھر ہم قادیانیت کے حوالے سے پڑھتے ہیں انشاءاللہ. جی، کون پڑھنا چاہیں گے؟ السلام عليكم. وعلیکم السلام ورحمة الله وبركاته. جی شیخ، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى، پس نہ اس نے تصدیق کی اور نہ اس نے نماز پڑھی. یعنی انسان مراد ہے، ولیکن انسان مراد ہے. ٹھیک ہے، جی، ولكن كذب وتولى، لیکن اس نے تکذیب کی اور منہ موڑ لیا. جی ثم ذهب الى اهله يتمطى، پھر وہ چلا گیا اپنے اہل کے پاس اتراتا ہوا. جی اکڑتا ہوا اتراتا ہوا. جی اولى لك فاولى، افسوس ہے تجھ پر. فاولى اور پھر تجھ پر افسوس. ثم بس یہ اولى لك فاولى. اس کا معنی جی اچھا، ایک بار پڑھے میں پھر انشاءاللہ بعد میں بتاتا ہوں. پڑھیے گا آگے. جی ثم اولى لك فاولى، پھر افسوس ہو تجھ پر، پھر افسوس. ايحسب الانسان ان يترك سدى، کیا انسان نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ اسے چھوڑ دیا جائے بیکار؟ الم یکو نطفة من منی یمنا، ادھر ادھر کیا وہ ٹھہر، نہ تھا ایک نطفہ؟ یہاں جی ٹھہریے گا. شو. یہاں انسان کے رویے کو بیان کیا جا رہا ہے، اور اس سے مراد بتایا پہلے کہ مشرک انسان ہے. یا مشرک انسان اس کی بات ہو رہی ہے، اور وہ یعنی بجائے اس کے کہ اللہ رب العزت کی قدرت اور اس کی نعمتوں کو دیکھتے ہوئے وہ اللہ پر ایمان لاتا، اس کے رسولوں کی، اس کی کتابوں کی تصدیق کرتا، لیکن اس نے اس کے الٹ کیا اور وہ اور نہ اس نے پھر اللہ رب العزت کی تصدیق کی، اس کے رسولوں کی، اور نہ رسولوں کی لائی ہوئی کتابوں کی تصدیق کی، اور نہ ہی اللہ رب العزت کے لیے نماز پڑھی. اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ تصدیق کرنے کے بعد سب سے جو پہلا واجب ہے وہ نماز کا ہوتا ہے، سب سے اہم چیز ہے، اس لیے اس کا ذکر کر دیا. ٹھیک ہے، یعنی افضل عبادت کا ذکر کر کے باقیوں کو اس کے تحت ذکر کر دیا. اللہ اکبر. ولیکن کذب وتولیٰ، لیکن جھٹلا دیا، تصدیق بھی نہیں کی اور بلکہ جھٹلا دیا، انکار کر دیا، آخرت کا انکار کر دیا، رسولوں کا انکار کر دیا، اور دیگر جو جن چیزوں کی تصدیق کا حکم دیا گیا تھا اس سے اعراض برتا اور انکار کر دیا. وتولیٰ کا مطلب اعراض برتا. اور پھر اتراتا ہوا، یعنی تکبر کی چال چلتے ہوئے اپنے گھر میں گیا کہ میں نے پتہ نہیں کتنا مارکا مار دیا ہے کہ میں نے جو انکار کر دیے. گویا اس کا جو رویہ ہے وہ یعنی معذرت خانہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، بلکہ وہ اترانے والا ہے، تکبر کرنے والا ہے، اعراض کرنے والا ہے، جو کہ سب سے بڑا گناہ ہے. گویا وہ اس کتاب و سنت، ایک تو ہے اس کو کتاب و سنت کی سمجھ نہیں ہے، وہ سمجھنا بھی نہیں چاہتا. اس ایسے ہی لوگوں پر اللہ تعالیٰ پھر کفر لگا دیتے ہیں اور پر مہر لگا دیتے ہیں. تو آگے اولا لک فاولا، اس کا معنی درست یہ ہے کہ
अवला लका फाउला के ज्यादा लायक है तुम्हारे, फाउला और ज्यादा लायक है, सुम अवला लका फाउला तुम्हारे ज्यादा लायक है। क्या ज्यादा लायक है? ये मासूम है, अल्लाह का अजाब, अल्लाह की पकड़, जहन्नम, आग, ये सारे इसको मासूम निकाले जा सकते हैं। अवला का मतलब अवला आप जानते ही हैं, ज्यादा लायक, ज्यादा हकदार है, ज्यादा मुस्तहिक है तू, यानी अल्लाह की अजाब का ज्यादा मुस्तहिक, तो ये महजूफ है। तो बाद इसको कह देते हैं कि तुम्हारे लिए हलाकत और बर्बादी है, ये भी एक किसकी तफसीर की गई है, वल्लाहु आलम। जी अयहसबुल इंसान अन युतरक सुदा, अब इंसान ये समझ बैठा है कि उसको उसको जो है कुछ नहीं कहा जाएगा दुनिया में, जिस तरह भी उनकी गुजार ले, कयामत के दिन उसको कुछ नहीं कहा जाएगा, और उसको यानी ऐसे ही छोड़ दिया गया है, बेकार, अल्लाह ने पैदा करके उसको बेमकसद छोड़ दिया है, ऐसा तो नहीं है। लोग ये समझते हैं, यानी उस इंसान का रवैया ये बताता है कि गोया उसको कोई, उसका मकसद ही नहीं जिंदगी का। और आप देख लें अपने इर्द गिर्द कितने लोग बेमकसद जिंदगी गुजार रहे हैं, वो दुनिया की लज्जतों के अंदर इस कदर बेमकसद हो चुके हैं कि उनको फिक्र ही नहीं है, बिल्कुल भी फिक्र नहीं। जी आगे फिर अल्लाह ताला ने इंसान की हकीकत को बयान किया है कि जिस जो इंसान अल्लाह को, अल्लाह का इनकार करता है, कयामत का इनकार करता है, और अल्लाह की कुदरत का इनकार करता है, वो जरा अपनी हकीकत तो देखे ना कि अल्लाह ताला ने उसको बनाया कहाँ से है। जी ألم يكن نطفة من مني يمنى، क्या वो एक नुतफा न था मनी में से जो टपकाई जाती है। हाँ, जिसको मादे यानी रहमे मादर के अंदर इल्का किया गया यानी डाला गया, ये क्या उसका कतरा नहीं है, उसका नुतफा नहीं है? तो यानी उस जिस मिकदार में डाला गया उसका भी एक एक कह लें कि नुतफे से, एक आइटम से उसको बनाया गया अल्लाह ताला ने, यानी ये इसकी हकीकत है, यानी गलीज पानी का वो कतरा जिससे अल्लाह ताला ने इसकी तख्लीक की है, ये उसकी हैसियत है, ये उसकी हकीकत है, जिसकी इसके बावजूद वो इतराता फिरता है और अल्लाह ताला को चैलेंज करता फिरता है, अल्लाह ताला की मुखालफत करता फिरता है, और ये समझता है इस हैसियत का हामिल है, और मुकाबला अल्लाह ताला के हकाम से करता है कि भाई ये मेरी समझ में नहीं आता, या ये मेरे, ये तो हो ही नहीं सकता, अल्लाह ने ये जुल्म कर दिया, अल्लाह ने ऐसा क्यों किया, ये सवाल उठाता है और अपनी हैसियत नहीं देखता। जी ثم كان علقة، فربو एक علاقة था अलाका यानी बन गया, तो मकान अलाका, जी फिर जी वो अकाना यहाँ सारा के माना में है मेरा ख्याल। علاقة بن گیا، فخلق फिर उसे पैदा किया، فسوى और फिर उसे दुरुस्त किया। यानी उसकी तरतीब लग रही है, ये प्रोसेस एक जो जनीन का प्रोसेस होता है, अल्लाह ताला इसकी तरफ इशारा कर रहे हैं, ये कुरान पाक के अंदर कई एक मुकामात पर बयान हुआ है, और ये कुरान पाक की हकानियत के ऊपर वाज़े बयान दलील है। साइंसदानों ने जो यानी जनीन के साइंसदान हैं, जनीन के डॉक्टर्स हैं, उन्होंने इस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट किया है कुरान पाक ने, जिस कह लें कि बावजूद उस दौर में कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी, अल्लाह ताला ने इस चीज़ के ऊपर वाज़े इशारे छोड़े हैं। فجعل منه الزوجين، फिर अल्लाह ने उसमें से दो जोड़े बनाए، الذكر والأنثى، मर्द और औरत। अब इसमें ये भी एक दलील है, याद रखें, मैंने पहले भी एक बार गालिबन जिक्र किया था कि ये जो होता है ना जी, खातून को जी तूने बेटी क्यों जन्म दी है, ये तलाक है, या उसको गुस्सा जाता है, ये कुरान पाक की, कुरान पाक ने इसकी नफी की है। अब ये तो डॉक्टर इस चीज को जो नहीं कह रहे हैं, इसको जो हम कह रहे हैं कि ऑफिशियली उन्होंने प्रूव किया है कि हमल होने के लिए दोनों यानी मियाँ बीवी का डिस्चार्ज होना ज़रूरी नहीं है, सिर्फ मियाँ का डिस्चार्ज होना काफ़ी है। अब ये तो है, अब ये मिनहू है ना, ये उस मनी के टिपकाए हुए कतरे, अब इससे मुराद ये पता ये चला कि इसमें जो मेजर कह लें कि हिस्सा होता है ना, मेजर जो इसके अंदर
कंट्रीब्यूशन होती है ये होती है मर्द की तरफ से, यानी जो भी बच्ची पैदा हो या बच्चा पैदा हो उसके अंदर बुनियादी जो किरदार होता है वो मर्द का होता है। इसीलिए बच्चा जो है इस्लाम ने मर्द की तरह मंसूब किया, चाहे खातून हो चाहे यानी बच्ची हो चाहे बच्चा हो, उसको मंसूब मर्द ही की तरफ किया है। तो मैंने पहले अर्ज किया था कि इसके अंदर कोई होते हैं, कोई जुर्सूमे होते हैं एक्स और वाई, ठीक है। जी जिसमें होते हैं एक्स और वाई, तो जब एक्स और वाई मिलकर एक को मर्द के पास एक्स और वाई दोनों होते हैं और खातून के पास सिर्फ और सिर्फ एक्स होता है, ठीक है। तो खातून के पास जो जुर्सुमा होता है उसका उसका सिर्फ इतना किरदार होता है कि उसने मिलकर एक चीनी कह लें कि ना यानी परफॉर्म करना होता है मिलकर, तो उसके पास वाई वाला जो है ना वो जसूमा नहीं होता जिससे बच्चा पैदा होता है, ठीक है। तो ये यानी सिर्फ और सिर्फ जो भी होता है वो मर्द के पास होता है, जो कुछ भी होता है, खातून बच्ची पैदा होनी है या बच्चा पैदा होना है, इसका पूरे का पूरा क्रेडिट मर्द के ऊपर होता है ना कि औरत के ऊपर, ठीक है। तो अगर बच्ची पैदा होती है तो इसका भी इल्ज़ाम सिर्फ सिर्फ और सिर्फ मर्द को लगाया जा सकता है, औरत को नहीं लगाया, क्योंकि औरत का तो उसके अंदर किरदार ही नहीं है इस एतबार से, उसने तो सिर्फ एक साथी बन के जो है वो इसको अदा करना है। तो इस एतबार से अल्लाह ताला फरमाने फजाल मिनहु ज़ौजैन ज़कर वल उन्था, यानी ये मर्द ही के मनी के कतरे से अल्लाह ताला मुज़क्कर और मुअन्नस को जो है वो बनाता है। इसमें खातून का कोई दोष नहीं है, उसका कोई कह लें कि कसूर नहीं है उसका बिल्कुल भी, अगर वो अच्छा है या बुरा है या उस वो मर्द है या औरत है, इसके अंदर तुम्हारा तुम्हें क्या चाहिए था और क्या हासिल हो गया, ये सारा का सारा मर्द ही की तरफ से है। जो भी है तुम्हारे पसंद का है तुम्हारे नापसंद का है, ये मर्द ही की तरफ से है, यानी मुज़क्कर और मुअन्नस के अतबार। ये डॉक्टर्स हज़रात ने इसको जो है ना वाज़े किया, लिहाजा ये जो किरदार हमारे यहाँ पाया जाता है ना कि जी हमें बच्चा ही चाहिए, तो औरत को फोर्स किया जाता है और औरत के ऊपर जुल्म किए जाते हैं, ये बिल्कुल गैर शरी है, गैर अखलाकी है और गैर कानूनी भी है, किसी भी एतबार से ये यानी दुरुस्त एकदम नहीं है किसी भी एतबार पे। अगर कोसना ही है, अगर बुरा ही कहना है, अगर यानी आपकी ख्वाहिश के खिलाफ ही अगर कोई आया है तो वो सिर्फ और सिर्फ मर्द को ही कहा जा सकता है, किसी औरत को नहीं कहा जा सकता। इसलिए कुछ लोग ऐसे भी हैं, ऐसी भी कोई मेडिसिन आ चुकी हैं कि जिसमें कहते हैं कि जी ज्यादा चांसेस लड़के के होते हैं, कोई ऐसी मेडिसिन आती है वो भी खिलाई जाती है, मर्द को खिलाई जाती है औरत को नहीं खिलाई जाती। तो ऐसी भी मेडिसिन जो है ना वो यानी इजाद हुई है जो खिलाए जाते हैं जिसके अंदर ज्यादा चांसेस लड़के के हो जाते हैं, तो वो भी मर्द को खिलाई जाती है, औरत को ऐसी कोई मेडिसिन नहीं खिलाई जाती, ठीक है जी। फजाला मिनहु ज़ौजैन أليس الذكر والأنثى जी ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ क्या नहीं है वो قادر इस चीज पर कि जिंदा कर दे वो मुर्दों को? अब देखें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये सारी चीजें ये तुम्हारी हकीकत मैंने तुम्हारे सामने खोल के रख दी है, तुम इसको रीचेक कर सकते हो अपने इलम के जरिए, अपनी साइंस के जरिए, अपने मेडिकल के जरिए। तो इस सब के बावजूद यानी जिस जिस अल्लाह ने तुम्हें अदम से वजूद में लाया है तो क्या वो तुम्हें दोबारा पैदा नहीं कर सकता? हालांकि दोबारा पैदा करना तुम्हारे यहाँ ज्यादा आसान है, अल्लाह ताला के यहाँ तो बराबर ही है, लेकिन तुम्हारे यहाँ दूसरी बार पैदा करना आसान होता है पहली बार पैदा करने की बनिस्बत। ये है सूरत क़यामत, इसमें अल्लाह ताला ने क़यामत का इस बात किया है एक यानी इंसान की नफसी दलील देकर, नफसानी नफसी दलील जो है ना जो इंसान के अंदर पाई जाती है उसके जरिए अल्लाह ताला ने
साबित किया है। किसी का सवाल है इसमें तो कर सकते हैं जी। किसी का कोई सवाल नहीं जी। ये मिर्जा के बारे में मजीद क्या पढ़ना है जी? किसी जी ताजवर साहब पढ़िएगा जी। ये कादियानी तहरीक का सियासी व इज्तिमाई किरदार ये पढ़ने से ताल्लुक रखता है मेरा ख्याल। जी कोई और पढ़ना चाहेंगे? कादियानी तहरीक का सियासी व इज्तिमाई किरदार, जहाँ पे कोई बात समझ नहीं आए तो पूछ लीजिएगा। पसे मंजर, क्योंकि ये मबहस कादियानी तहरीक के मकरू और खौफनाक चेहरे से बहुत से तवीज़ पर्दे हटाता है और इसके हकीकी खदोखाल से आशना करता है, इसलिए मुनासिब मालूम होता है कि इस बाब में असल हकायक पेश करने से पहले उनके पस मंज़र और असबाबो अवामिल का जायज़ा लिया जाए। मिर्ज़ा के सवाने नगारों ने उनके उसके हालात की जो तफसीलात कलमबंद की हैं उनसे तो यह जाहिर होता है कि मौसू पर हिरसो आज़ादे तमा व लालच का गलबा था। और इसलिए वो किसी भी किस्म का हथकंडा इस्तेमाल करते हुए कोई हिजाब नहीं महसूस करता था, लेकिन खुद उनकी अपनी तहरीरों से बहुत वाज़े तरीके से मालूम होता है कि मौसूफ एक और भी हवस का शिकार थे। वो तो कौन सी थी वो आगे जिक्र करें। उसने अपनी तसनीफात में बार बार ये बात दोहराई है कि उसका खानदान एक ज़ैली रियासत के हुक्मरान की हैसियत से कादियान में आबाद हुआ था और उसके दादा गुल मोहम्मद पंजाब के मुल्लुकु तवायफ में एक अहम हैसियत के मुस्तकिल और खुद मुख्तार हुक्मरान थे। बाद के इनकलाबात के नतीजा में ये रियासत आपके खानदान के हाथ से निकल गई। आपकी तहरीरें साफ बतलाती हैं कि आप अपनी इस खोई हुई आबाई रियासत की वापसी का जबरदस्त दाइया अपने अंदर रखते थे, ठीक है ना? यानी वो जो खानदानी एक हुकूमत थी, रियासत थी, जो उनसे छीनी चुकी थी इसके खानदान से, तो वो दोबारा इसको लेना चाहते थे। इसके लिए फिर उसको अंग्रेजों की दायरा पिट्ठू बनना पड़ा और उसके करीब करीब जाना पड़ा और उसके लिए हर किस्म के हद से गुजरना पड़ा। अच्छा, और इब्तदाई अय्याम में इसी रियासत की वापसी के लिए आपने लाहौर चीफ कोर्ट का दरवाजा खटखटाया, जिसमें नाकाम होना होना हो जाना पड़ा था। जाहिर है कि इसके बाद कानूनी चाराजोई के जरिए इसकी वापसी की कोई सबील नहीं रह गई थी, इसलिए सिर्फ एक ही सूरत बाकी रह गई थी कि हुक्मरान तबके यानी अंग्रेजों की हिमायत में मिर्जा ऐसे जबरदस्त कारनामे अंजाम दे और अपनी बेलौस वफादारी के जरिए उनका एतमाद इसी तरह हासिल करे कि उसके सिला के तौर पर यह रियासत वापस मिल सके। गालिबन इसी सूरत हाल का नतीजा था कि मिर्जा साहब अंग्रेजों के बेदाम गुलाम बने हुए थे। यानी बेदाम दाम का मतलब होता है इसका कीमत ना हो। और इनके अशारे चश्मो आबरू यानी आँख का इशारा और आबरू का इशारा पर गर्दश करना अपना फर्ज मनसबी समझते थे, यानी उनकी हर बात को सर आंखों पर रखते थे। इसी दूसरी तरफ इस वक्त मुल्की व आलमी पैमाने पर सियासी हालात ऐसी करवटें ले रहे थे कि अंग्रेजों को हिंदुस्तान में मिर्जा
जैसे मुखलिस दोस्तों की नहायत ही सख्त जरूरत थी। ठीक है, यानी आप जानते हैं कि तहरीकी आज़ादी ये हिंद के हवाले से कितनी तहरीकें हो चुकी थी, अहले हदीस, देवबंद, बरेलवी, ये सारे जो है ना अपने अपने अंदाज में जो है ना वो अंग्रेजों के खिलाफ खड़े थे। तो इस वक्त फिर अंग्रेजों को भी चाहिए जरूरत थी कि किसी ना किसी साथी की कि जो कम अज कम हमें सपोर्ट करे। तो फिर उसको उनको मिला मिर्ज़ा कादियानी, तो उन्होंने फिर खूब नवाजा इस मिर्ज़ा कादियानी को भी। अच्छा, अंग्रेज़ों को हिंदुस्तान में मिर्ज़ा साहब जैसे मुखलिस दोस्तों की नहायत ही सख्त ज़रूरत थी। इन हालात का किसी कदर तफसील से तजिया करने के बाद उनका तकाबुल मिर्ज़ा साहब के दावी और इकदाम से किया जाए तो दोनों में हैरतनाक किस्म के ताल्लुकात की निशानदेही होती है। और यकीन करना पड़ता है कि कादियानी तहरीक जहाँ अपनी ज़ाहरी शक्ल सूरत के लिहाज से खालिस मजहबी तहरीक नज़र आती है आती थी, वहीं हकीकत और अमर वाक़िया के लिहाज से एक खालिस अंग्रेज़ी साम्राज्य की आलाकार और सियासी तहरीक थी। और ये कि मिर्ज़ा साहब का मकसूद मुस्लिम माशरे में तफरीक व इंतशार, बदअकीदगी और बेअमली और इज़तराब व अनारगी पैदा करके इस्तेमारी मकासद की राह हमवार करना और पंजे इस्तेमार को मुस्तहकम करना था। समझ आ गई ना? अभी जहाँ तक मुसलमानों के इतिकादी मसाइल को जो है वो खराब करना मकसूद था इसका, वहाँ मुसलमानों का जो नज़म था, जो वो कह लें कि इत्तेहाद था उनका, उनको भी पारा पारा करना मकसूद था इसका। और उसके लिए जाहिर है उसको फिर मुखालिफ पार्टी के अंदर जाना पड़ा था ना। मुल्की और आलमी हालात जिससे मशरिक से मगरिब तक फैले हुए अंग्रेजी इस्तेमार को 19वीं सदी के अवाखिर में सबका दरपेश था और उनके जो तकाजे थे उनका खाका मुख्तर ये है। 1857 में अंग्रेजी इस्तेमार को तकरीबन हिंदुस्तान गिर पैमाने पर एक जबरदस्त झटका लग चुका था। अंग्रेजों ने अपने नज्मों जब्त और मुल्की बाशिंदों की बदनज़मी व बेरबती के सबब अगरचे बगावत की इस आग पर काबू पा लिया था, लेकिन अब वो यहाँ के बाशिंदे सरफे नजर नहीं कर सकते थे। यानी एक बार उनको कान हो गए थे कि 1857 की जंगी आजादी, अगरचे मुसलमान उसमें नाकाम हुए थे, लेकिन कम अज कम उसको ये तो खबर हो गई ना कि हमारे ऊपर जो है ना कोई बगावत करने वाला भी है, इसलिए अब वो कोई रिस्क नहीं ले सकते थे। अब उन्होंने यानी इजी बैठना उन्होंने मुनासिब ना समझा, बल्कि इनके खिलाफ भी इकदाम उन्होंने भी शुरू कर दिए। गैर इसके जरिए फिर उनको मुखलिस दोस्तों की जरूरत थी जिसकी पूरी जो है वो वफादारी मिर्जा साहब निभा रहे थे। अच्छा, कहते और इसकी किसी भी मुमकिन बगावत से निमटने के लिए उन्हें हम वक्त कील कांटे से लैस रहना जरूरी हो गया था। नंबर दो, 1857 की तहरीक आज़ादी में अगरचे हिंदू मुस्लिम दोनों तबकात ने भरपूर हिस्सा लिया था, तहम इस तहरीक की असल क्यादत मुसलमानों के हाथ में थी। इसलिए अंग्रेज हिंदुस्तान के इन दोनों अहम अनासर हिंदू मुस्लिम में तफरीक तो जरूरी समझते ही थे, लेकिन मुसलमानों का इतिहाद भी उनके नज़दीक जबरदस्त खतरे की अलामत है। क्योंकि मुसलमानों के यहाँ आप जानते हैं ना एक बेहतरीन चीज जिहाद का था, तलवार उठाना और गोली बारूद उठाना, ये उनके यहाँ एक राज था।